नमस्कार, स्वागत है फिर से मेरे एक नए वीडियो पे। बात कुछ आज नॉर्मल नहीं रहेगा, थोड़ा इमोशनल बात है और बात में करते करते वीडियो का ड्यूरेशन लंबा हो सकता है, तो अगर आपको नहीं देखना है तो स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि ये रील नहीं है, रियलिटी की बात होने वाली है। रील देखने के लिए घंटों टाइम निकल सकता है, लेकिन रियलिटी आज कोई देखना नहीं चाहता है। आज बात होगा एक ऐसे रियलिटी का जो न जाने सालों साल से चला आ रहा है, लेकिन इस पे किसी का ना फोकस रहता है ना इस पे अभी तक कुछ काम होता है। आज बात करने जा रहे हैं बाढ़ और बिहार, मतलब बिहार की बाढ़, मतलब तबाही का जितना तबाही कहा जाए उतना कम होगा, जो हर साल आता है और बिहार को बर्बाद करके चला जाता है। बर्बादी का नजरिया ऐसा है कि आप हर साल देखते हैं और ऐसे बर्बादी होता है जो बिल्कुल औरों से अलग होता है। औरों से अलग का मतलब है कि बाढ़ और पानी आना कोई नॉर्मल बात है, कहीं भी आ सकता है, किसी भी देश में आ सकता है, किसी भी राज्य में आ सकता है, आता है फिर वो धीरे धीरे पानी निकल जाता है। एक मौसम होता है, मौसम में आता है और निकल जाता है। जहां तक बात बिहार राज्य की है तो यहाँ बाढ़ आता है तो सब कुछ बर्बाद किया जाता है। बर्बाद कैसे करके जाता है आपको बता रहे हैं। जब यहाँ पे आता है तो सिर्फ पानी नहीं आता है, आता है तो घर द्वार, सपने, दुकान, सब कुछ लेकर जाता है। और सब कुछ तो अलग बात है, जमीन तक लेकर चला जाता है। जमीन तो आप सोचेंगे पानी आया पानी चला गया, तो नहीं, इतना ही नहीं होता है। जमीन लेकर जाता है कैसे, जितना ये कटाव हर साल होता जा रहा है कि गांव का गांव पता खत्म हो गए, गांव का गांव, कितने गांव गायब हो गए, खेतों की जमीन खत्म हो गई, जिंदगियां बर्बाद हो गई। लेकिन हर साल एक चलता रहता है, लेकिन नॉर्मल है, हो गया है। अभी अब पंचायत में एक डायलॉग सुने थे, बहुत मशहूर हुआ था, जो विनोद बोल रहा है, साहब गरीब है गद्दार नहीं। तो हर जगह आप देखेंगे कि बहुत आसानी से नाम आ जाता है कि पिछड़ा राज, गरीब राज, गरीबी है। हाँ है, रियलिटी है कि है, क्योंकि अगर ये स्थिति अगर आपके पास भी होने लगा ना तो आप इससे भी बदतर स्थिति में चले जाएंगे। जो एक एक चुन चुन कर सपने तैयार करता है, सालों साल मेहनत करता है और मेहनत करने के बाद अपना एक असियाना तैयार करता है, झोपड़ी तैयार करता है, घर तैयार करता है, उसको मानो तो चंद सेकंडों में सब बर्बाद होता है। वही बर्बाद आंखों का सामने देखता है खड़ा होकर, वो देखता है कि कैसे बर्बादी हो रहा है और बर्बाद देखते नजर कुछ नहीं कर पाता है, क्योंकि उसके हाथ में है क्या, पानी, हवा और आग पे किसी का तो कंट्रोल रहा नहीं है। तो देखते देखते सब कुछ बर्बाद होता है, जिंदगी देखता रहता है, कुछ नहीं कर पाता। और सरकार का क्या ही बोले, सरकार को तो बस चिल नजर से तैयार रहती है कि बर्बादी है और मेरा फंड है। फंड आता है हर साल, कागज पे अरबों करोड़ों का साइन हो जाता है कि हाँ जाइए और बाढ़ पीड़ितों को सहायता कीजिए। और सहायता के नाम पे क्या मिलता है साहब आपकी तरफ से, वो मीठा और चूड़ा। वो भी चूड़ा मीठा जब आप देते हैं ना, तो जिसकी आंख में जला रहता है लेना नहीं चाहता है, वो देख कर ही, लेकिन उसके ही बच्चे, छोटे बच्चे घर पे आए जो रोड के किनारे कहीं बैठे हुए हैं अपना सियाना खोकर, वो नम नाकों से ही हाथ बढ़ा ही देते हैं। क्या करेंगे, दे दीजिए साहब। वही आप लेकर उसके पास एक तिरपाल बांट देते हैं और बोलते हैं सरकार ने अपना काम कर दिया। आप ही बताइए कि ये चूड़ा मीठा कब तक खेल चलता रहेगा, कि आप ये खेल कब तक सरकार की तरफ चलता रहेगा। कोई भी अगर इतने सालों में कोई भी सरकार दिखाए कि हमने बाढ़ के लिए काम किया, तो फिर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कोई काम नहीं हुआ है। जीरो तो जीरो होता है काम, कुछ काम नहीं है। अभी केंद्र सरकार की तरफ से उनका तो आता है तो सीधे इतना करोड़ लिखा आता है कि अब गिनना भी मुश्किल होता है। 500 करोड़, 700 करोड़, 800 करोड़। अरे कागजों का खेल नहीं चलता है यहाँ पे, रियलिटी पर काम करना पड़ता है। यहाँ पे कागज से कुछ नहीं होगा, कागज पर लिख दीजिए और जमीनी स्तर पे आप जीरो है। आपको कुछ हम क्लिप दिखा रहे हैं कि किस तरह तबाही हुआ है, आंखों का सामने मंजर क्या है। तो आप देखिए कि क्या मंजर है आपके सामने। किसान बेबस रोता हुआ, आम आदमी रोता हुआ, कुछ नहीं कर पा रहा है। पता है कि दिहाड़ी मजदूर जो प्रतिदिन काम करता है, क्या आता है, 400 से 500 मैक्सिमम उसका पैसा होता है। उसमें आते ही उसको तेल चीनी, नमक, दाल, सब कुछ देखना है उसको। क्या बचता है,
उसमें भी वो बचा बचा कर अपना एक आशियाना तैयार करता है, अपना एक घर तैयार करता है। किस लिए? क्योंकि हम भी सही से रहें, हमारा भी परिवार सही से रहे, हम भी बरसात के दिनों में बिना पानी से भीगे रहें। लेकिन होता क्या है साहब उसके साथ तो सारी जिंदगियां बर्बाद हो जाती है। जब उसके सामने यहाँ का सामने मंजर आता है कि हमारा जो तिनका तिनका करके जो बनाया हुआ घर, झोपड़ी, असियाना, दुकान है, सब सामने बर्बाद हो रहा है। लेकिन आप लोगों का क्या साहब, आप लोग का तो 5-5 घर है, दिल्ली में घर है, पटना में घर है, मुंबई में घर है, लखनऊ में, जहां तहां घर बना बिल्डिंग बनाकर रहते हैं। आप ही लोग थे ना साहब, जब पटना में बारिश आए तो हाफ पैंट पहन के निकल लिए अपना घर छोड़ के, और सब पटना वासी को डूबते देखते हुए। लेकिन आपको शर्म माना में कोई चीज है नहीं, आप लोग का कुछ है नहीं ना। आप लोग आज यहाँ कल वहां, और ज्यादा होगा दबाव आएगा तो उड़न कुटल लोग बैठेंगे और बड़े बड़े पेपरों में फ्रेमिंग करा कर, और कल आपका न्यूज आएगा, निरीक्षण किया, बाढ़ग्रस्त इलाके को निरीक्षण किया और सख्त कदम उठाने का निर्देश दिया। कौन सा सख्त कदम आप लोगों का होता है साहब? कुछ सख्त कदम नहीं होता है। आप लोगों को सख्त कदम का मतलब यही होता है कि बिल पास कराओ कागज पे, और फिर अपना अपने पास बैंक खाता मजबूत कर लो। और हर साल एक खेल चलता है, ये नहीं कि ये सबसे बड़ा फ्रॉड एक तरह से देखा जाए चलता है, फ्रॉड है। बाढ़ के नाम पे बिहार में सबसे अधिक फ्रॉड होता है। फ्रॉड की करोड़ों करोड़ आता है और मिलता है कुछ नहीं है। फर्म के नाम पे 6,000 देंगे, 5,000 देंगे, चाहे क्या होगा ना इससे। आप लोग का नॉर्मल एक फ्लाइट ट्रेन का टिकट का खर्चा 5,000 रुपया आता है, जब दिल्ली में जाने कितने बार आप लोग अप डाउन कर लेते हैं एक महीने में, और वही आप 5,000 देकर बोलते हैं हाँ बाढ़ की सहायता कर दिया हमने। कुछ नहीं होता साहब इससे। जिसका जमीन चला जाता है, जिसका सब कुछ लूट जाता है, जो शादी के सपने बैठाए हुआ है, उसका सब कुछ बर्बाद हो जाता है घर पे। लेकिन क्या मिलता है उसको? कुछ नहीं मिलता है। एक एज होता है बच्चे इस तरह के 20-22 साल तक, जो आदमी नॉर्मल बात पे इमोशनल होता है, उसके आंख से आंसू निकल जाता है। लेकिन एक एज होता है जब 40-45 साल बाद किसी आंख से आंसू निकलता है ना, तो आंसू इतना आसान नहीं होता है, वो आंसू बहुत दर्द देता है। जो आज सब कुछ सामने तबाह होता है तो उनसे आंख में आंसू निकलता है, क्योंकि वो पाई जोड़ के 50 साल 55 साल तक एज में जाकर अपना एक सेना तैयार करते हैं। लेकिन क्या आप लोगों से आप तो कुछ कांड जूझ जाने वाला है नहीं। अभी क्या मन चल रहा है? अभी अगस्त आने वाला है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, इतना महीना बचा हुआ है भयंकर तबाही आने के लिए। लेकिन स्टार्ट हो गया अभी से तबाही। अब तबाही इतना स्टार्ट हुआ है कि भोजपुर शाह की तरफ से आरा का कोई जगह है, वहां से तबाही आया हुआ है। सब जमीन खत्म हो गया, सरकार का जू नहीं गया। वो तो शुक्र मनाया कुछ सोशल मीडिया का, जिसने दिखाकर कुछ दिखाया तो कान तक जू गई। और वही जहां बाढ़ में होता है कि आप पैक में रेत डालिए, बालू डालकर, और उसको डालिए, उसके बाद उस पर जाल डालिए, पॉकेट में पैक कर, नहीं आपसे नहीं होता। आप तो मिट्टी बोरा में पैक करके डाल देते हैं, बोलते हैं हाँ डला गया, कटान उतरने का काम हो गया। अरे आप लोगों का तो वही है ना, जो बोलते हैं कि चूहा ने बांध काट दिया, और चूहा के बांध काटने से पूरा तबाही हो गया, हम कुछ नहीं कर सकते, हाथ खड़ा कर देते हैं। आप लोग कुछ करते ही नहीं है। आप लोग बैठे बैठे मनाते हैं भगवान से, हे भगवान बाढ़ कब आ जाए कि मेरा फंड आ जाए, हमको लूटने का मौका मिल जाए। जहां एक तरफ भगवान से हाथ जोड़ के प्रार्थना करता है गरीब कुनबा के लोग कि भगवान बचा लो, वहीं दूसरी तरफ तुम लोग बोलते हो भगवान उजाड़ दो, क्योंकि हमारा कुछ काम हो जाए। धन है सरकार आप लोग, और धन है आपकी सोच को। आप जरा सोचिएगा उस आदमी पे क्या गुजरता होगा जो आज इस स्थिति में भी अपने आप को ऐसे महसूस कर रहा है, असहाय महसूस कर रहा है। और आप लोग का चूड़ा मीठा अमर रहे हरदम, ये तो आप लोग का फेवरेट एक नाम हो गया है कि कुछ भी होगा चूड़ा मीठा लेकर कभी हेलीकॉप्टर से कहीं गिरा दीजिएगा, कभी हाथ में दीजिएगा और एक फोटो खिंचवाइएगा, हाँ फोटो क्लिक करो और बोलिएगा आज राहत सामग्री वितरण किए। अरे घंटा वितरण किए आप लोग, कुछ वितरण, वो चूड़ा आप लोग खाने का मिल जाए ना, आप लोग उल्टी आने लगेगी, वो आप लोग चूड़ा खिलाते हैं। आप लोग का क्या है साहब, जान माल तो बचाना, जिसके पास बकरी भैंस गाय बैल, वो पता है किस स्थिति में जाता है, उसको लास्ट में उसको छोड़ देना पड़ता है कि भगवान अब तुम ही जो इसको बचाना। और पानियों में कहाँ जाता है क्या होता है कोई खबर तक नहीं मिलता है, क्योंकि जान बचाना मुश्किल हो जाता है। लेकिन आप लोगों को नहीं, कुछ असर नहीं होगा। अभी चुनाव आने वाला है, चुनाव आएगा, वादे होंगे, वादे चलते रहेंगे और सालों से वादे होते आ रहा है। लेकिन क्यों ही वीडियो में किसी को पता हो तो कमेंट में बताइए क्या किया सरकार ने इसके लिए। कुछ नहीं किया। कागज पे वादे बहुत होते हैं, कागजी वादे पे नहीं, जमीनी वादों पर काम करना होगा।
कब तक चलता रहेगा बर्बादी का सिलसिला? हर साल उजरो, हर साल बसो, इतना आसान काम नहीं होता है किसी के लिए कि हर साल वो जाएगा, बर्बाद होगा और ऐसे ही चलता रहेगा। बाकी अभी तो और भारी तबाही आने वाली है, देखते रहिए कि सरकार क्या कर रही है और कितना मंजर और दिखना बाकी है। मिलेंगे सिर्फ से अपने नए वीडियो के लिए, तब तक आप मुझे दीजिए इजाजत। वीडियो कैसा लगा बताइए कमेंट बॉक्स में, आपकी सोच क्या है इसको बिहार के बाढ़ के लेकर जरूर बताइएगा। एक जो भी अपने दिल की बात आपके सामने रखे हैं, आप अपना बात कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलेंगे फिर से, जय हिंद, जय बिहार।